अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल इकरा हिंदी किचन। कैसे हैं आप सब? ठीक हैं, उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। आज मैं बना रही हूँ स्पाइसी सी चिकन फ्राई। तो ये बहुत ही मज़े की और बहुत ही स्पाइसी सी बनेगी, तो इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलें आप शुरू करते हैं। चिकन के मैंने 2 लेग पीस ले लिए हैं, ये देखें। इसको मैंने दरमियान से कट्स लगा लिए हैं 3 से 4। इसको भी मैंने कट्स लगा लिए हैं। नमक लिए 1 टीस्पून, हस्बे ज़रूरत आप ले सकते हैं। पिसी हुई लाल मिर्च लिए 1 टीस्पून, पिसी हुई हल्दी लिए 1/2 टीस्पून, कुटी हुई लाल मिर्च लिए 1/2 टीस्पून, पिसा हुआ गरम मसाला लिए 1/2 टीस्पून, फूड कलर लिए 1/2 टीस्पून से थोड़ा कम लिए, ठीक। नींबू का रस लिए है, इसलिए 1 टेबल स्पून, अदरक लहसुन का पेस्ट लिए 1 टेबल स्पून। तो चलिए अब इसको मिक्स कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं मसाला डाल लेती हूँ सारे। मैं सारे मसाले डाल दिए। फूड कलर डाल देती हूँ, लेमन का रस, अदरक लहसुन का पेस्ट, सब कुछ। अब मैं इसको मिक्स कर लेती हूँ। मैंने 2 ही अलग पीस बनाने थे, इसलिए मैंने मसाला कम लिया। आपने ज़्यादा बनाना हो तो आप मसाला ज़्यादा ले सकते हैं, ठीक। मैंने इसको मिक्स कर लिया। अब मैं एक उठाऊंगी। सारे को अच्छे से थोड़ा थोड़ा अंदर तक ना, ये जहाँ पे कट्स लगाए हैं वहां तक सही अच्छे से लगा देना। इसको साइड पे कर दूंगी। इस वाले को रख लेती हूँ, इसको 1 मिनट निकाल देती हूँ मैं। हाथ से ही लगाना ज़्यादा बेहतर होगा। हाथ से ये है कि सही से अच्छे से लग जाएगा। तो मैं इसे रख देती हूँ आधे घंटे के लिए करीब। तो आधे घंटे पे इसे रेस्ट दे के फिर उसके बाद में हम इसे फ्राई कर लेंगे, ठीक। तो मैं अब आपको आधे घंटे बाद मिलती हूँ। देखिए आधा घंटा हो गया, अब मैं इसे फ्राई कर लेती हूँ, ठीक। देखिए मैंने एक पैन में हस्बे ज़रूरत ऑयल लिया। अब मैं इसे डालती हूँ एक आराम से। तो देखिए मैंने डाल दिया। अब इसमें मैंने दरमियानी आंच रखी है, आंच ज़्यादा तेज़ नहीं है, हल्की आंच पे इसको पका लेना है। तो ज़्यादा तेज़ रखेंगे तो जल जाएगा, ठीक। और दरमियानी आंच पे मैंने रखा है। अब ये एक तरफ से पके फिर मैं इसे पलटा लूँगी। तो देखें 5 मिनट हो गए, अब मैं इसे पलटाती हूँ। ये देखें कितनी अच्छी, कितनी क्रिस्पी सी हो गई है। अब ये इस तरफ से भी पक जाए तो फिर मैं इसे प्लेट में निकाल लूँगी, ठीक। तो ये देखें ये हो गया। अब मैं इसे प्लेट में निकाल लेती हूँ। ये देखें दूसरी तरफ से भी पक गया। ये देखें अब मैं इसे प्लेट में निकाल लेती हूँ, ठीक। तो ये देखें मैंने प्लेट में निकाल लिया है। अब मैं इसी तरीके से दूसरी भी बना लेती हूँ, ठीक। तो ये देखें मैंने बना ली है। ये देखें तो अच्छे से पका लिए। ये देखें तो देखें कितनी जल्दी बन के, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा। और ये मैंने सलाद के पत्ते साथ रख दिए हैं। आप चाहें तो नींबू रख सकते हैं, कुछ भी आप रख सकते हैं, किसी चीज़ से भी आप गार्निश कर सकते हैं। तो मैंने सलाद के पत्ते रखे हैं। तो देखें अगर तो आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है अपने दोस्तों से शेयर करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और मुझे अपनी दुआ में याद रखना। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। अगर तो आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ये लाल बटन को दबा के सब्सक्राइब कर दें और पास दिए घंटी के बटन को दबाना मत भूलिएगा। इससे मेरी हर आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचेगी।